Planet Bollywood. रणबीर कपूर कटरीना की इसी जबरदस्त केमिस्ट्री को कैमरे में कैप्चर करना चाहते हैं अनुराग बासु। इसी प्यार, इसी लगाव और इसी दोस्ती को अनुराग करना चाहते हैं अपनी फिल्म जग्गा जासूस में शामिल। लेकिन अनुराग बासु का ये सपना रह गया है अधूरा, क्योंकि रणबीर कैट ने ब्रेकअप के कई महीनों बाद भी जारी रखी है एक दूसरे से बात न करने की पॉलिसी। जी हाँ, इन दोनों के दिल में ब्रेकअप का दर्द इस कदर जगह कर गया है कि फिल्म के सेट पर ये दोनों एक दूसरे से बात करने के लिए नहीं हैं तैयार। सोर्सेस की माने तो रिसेंटली फिल्म जग्गा जासूस के एक सॉन्ग सीक्वेंस के लिए रणबीर कटरीना को एक साथ रिहर्सल्स करना था, लेकिन इन दोनों ने ही साथ में रिहर्सल्स करने से इनकार कर दिया। जूम को एक्सक्लूसिव सोर्सेस से मिली इंफॉर्मेशन के मुताबिक रणबीर और कटरीना ने अलग अलग अपने सॉन्ग की रिहर्सल्स की, जिसे लेकर फिल्म के डायरेक्टर अनुराग बासु खुश तो नहीं थे, मगर उनके पास रणबीर कटरीना की इस बात को मानने के अलावा और कोई चारा नहीं था। साफ है, रणबीर कटरीना की ये लव स्टोरी उस बिटर मोड़ पर पहुंच चुकी है कि इन दोनों को एक दूसरे की शक्ल देखना भी गवारा नहीं। ऐसे में अब यही कहा जा सकता है कि इन दोनों को अपने हाल पर छोड़ देना चाहिए। फॉर अभिषेक सिंह, जूम, मुंबई।